हेलो गाइस, तो मैं लेके आ गया हूँ आपके लिए एक नई वीडियो। किस देश में गूगल ने अपना वैश्विक उत्पाद न्यूज शोकेस लॉन्च किया? भारत। किस देश ने स्कूलों में विदेशी पाठ्यक्रम के शिक्षण को रोकने का फैसला किया? चीन। किस राज्य सरकार ने HIT कोविड ऐप लॉन्च किया? बिहार। जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अनुसार 2021 तक भारत में ट्रेनों की चपेट में आने से कुल कितने हाथियों की मौत हुई? 186। राजेंद्र सिंह जडेजा का निधन हुआ है, वो एक प्रसिद्ध क्या थे? गेंदबाज। दिल्ली सरकार में कोविड-19 के कारण अपने परिवार के सदस्य खो देने वाले व्यक्ति को कितने रुपए का मुआवजा देने की घोषणा की? 50,000 रुपये। चमन लाल गुप्ता का निधन हुआ है, वो एक प्रसिद्ध क्या थे? नेता। US स्पेस फोर्स के लिए SBIRS GO5 मिसाइल वार्निंग सैटेलाइट कहाँ से लॉन्च किया गया? फ्लोरिडा। अप्रैल 2021 में भारत की VPI मुद्रास्फीति बढ़कर कितने प्रतिशत हुई? 10.49%। किस एजुकेशन कंपनी ने एजुकेशन @वर्क प्रोग्राम लॉन्च किया? अपग्रेड। जनजातीय मंत्रालय ने आश्रम स्कूलों के डिजिटल परिवर्तन के लिए किसके साथ समझौता किया? माइक्रोसॉफ्ट। की राजनारायण का निधन हुआ है, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? लेखक। कितने वर्षों के बाद कॉमन क्रेन पक्षी आयरलैंड वापस लौटा? 300। ग्रेट ब्रिटिश मास्टर्स गोल्ड टूर्नामेंट 2021 का खिताब किसने जीता? रिचर्ड ब्लैक। कोविड-19 पर आयोजित मंत्री समूह की 26वीं बैठक की अध्यक्षता किसने की? डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह। माली देश।